नमस्कार आपण समस्त को ओडिशा वेदर चैनल स्वागत। बात्या रेमाल आज स्थलभाग अतिक्रम कर आज संध्या समय स्थलभाग अतिक्रम कर जार प्रभाव में ओडिशार अधिकांश जिले में वर्षा सांकु पवन होबार संभावना रही। तो यार प्रभाव बात्यार प्रभाव ओडिशा उपर किपरि रहिबो एवं केउ केउ जिला मानकर यार प्रभाव में अधिक वर्षा पवन होब से संपर्क में जानापी भिडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु। बात्या हेमाल पश्चिम और उपकूल स्थलभाग छुईले तार प्रभाव आज ओडिशा उपर पड़िबार संभावना रही। ओडिशार अनेक स्थान में वर्षा होबार संभावना रही। बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, मयूरभंज ये जो जिला रहा उत्तर ओडिशार जिला ये जिला मानक प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। ता छड़ा कटक, पुरी, जगतसिंहपुर जिलार अनेक अंचल हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होबार संभावना रही। जाजपुर, ढेंकानाल, केन्दुझर में वर्षा होबार संभावना रही। किंतु बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ार गोटे कि दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे। उपकूल ओडिशार जिला मानक आज पाग मेघुआ रहा सहित हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हो। उत्तर उपकूल जिला मानक जमीक बालेश्वर, भद्रक पवन वेग 60 ରୁ 70 किलोमीटर आज रहिबार संभावना रही। स्थल विशेष मझिरे मझिरे झटका पवन 80 किलोमीटर रही पारे। उपकूल ओडिशा रे 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सहित पुरी, जगतसिंहपुर, कटक रे हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हो। जितेबाला यह पश्चिमबंग में आज संध्यारे स्थलभाग छुईब, स्थलभाग अतिक्रम कला बेले सेठी पवन वेग अधिका एवं प्रबल वर्षार संभावना रोचे। किंतु ओडिशा उपरे आगामी 24 घंटा आसंता काली सकाळ पर्यंत उत्तर एवं उपकूल ओडिशा रे वर्षा सांकु पवन होबार संभावना रही। उत्तर ओडिशा रे प्रबल वर्षा एवं उपकूल ओडिशा रे हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होबार संभावना रही। कालिठू वर्षार प्रभाव कमिब, तेणु 30 तारिख राज्य में गरम बढ़िबार संभावना रही। किंतु जून प्रथम सप्ताह पुणी गोटे लघुचाप सृष्टि होब, जार प्रभाव में गरम विशेष अनुभूत हेब नहीं एवं जून प्रथम सप्ताह वर्षा होबार संभावना रोचे। आपण मैंने जोड़ी रुहतु ओडिशा वेदर सब पाणीपागर अपडेट पाइबा।